अस्सलाम वालेकुम डियर वीवर्स, आज हमारे पास टेस्टिंग में चेंज ओवर आए हैं जिनका हम MOR बनाते हैं, मैनुअल ओवरराइड, जो कि हमारे वाडो जनरेटर की सप्लाई और हमारे ATS की सप्लाई को हमारे लोड तक पहुंचाने के लिए हमें काम आते हैं। और अगर हमारे कंडक्टर फॉल्ट में आ जाते हैं, बर्न हो जाते हैं, फॉल्टी हो जाते हैं, तो ये कंडक्टर की सप्लाई को बाईपास करके भी हमारे लोड को चलाने में मदद करते हैं। तो इनको MOR भी कहते हैं, मैनुअल ओवरराइड भी कहते हैं, और 4 पोल स्विच चेंज ओवर भी कहते हैं, सिलेक्टर स्विच भी कहते हैं। तो आए आपको एक खोल के भी दिखाते हैं। और ये भी हमारे पास, ये देखें कितने ज़्यादा ये चेंज ओवर सारे पड़े हुए हैं। तो वीवो ये हमारे पास चेंज ओवर है श्नेडर का, जो कि इसकी है हमारे पास 75 एम्पेयर 660 वोल्ट तक। ये 4 पोल का चेंज ओवर है। ये इसकी ये साइड वीवर्स वापडा की होती है, इस पे रेड येलो ब्लू ब्लैक, इधर जनरेटर रेड येलो ब्लू ब्लैक। और ये जो लिंक वाला साइड होती है ये हमेशा लोड वाली होती है। तो अभी हम इसको टेस्ट करा के भी आपको चेक करवाते हैं कि इसकी टेस्टिंग किस तरह होती है। ये ऐसा हम अपने जनरेटर्स में यूज़ करते हैं। ये इसकी फिटिंग की प्लेट होती है, ये इसके 2 स्क्रू यहाँ पे ये इस तरह से रख के ये फिट हो जाता है। ये इसकी ये प्लेट है, ये इसके ऊपर ये आ जाता है। ये ना ऊपर यहाँ पे नाब आ जाती है इसकी, ये इस तरह से। ये भी ये साथ में फिटिंग के इसके स्क्रू हैं। और ये इसका एक नाप का स्क्रू है, ये 3 स्क्रू आते हैं। नाप का स्क्रू यहाँ पे फिट हो जाता है, ये जहाँ पर। और ये जो 2 फिटिंग के ये इसकी प्लेट के ये 2 स्क्रू यहाँ पे फिट हो जाते हैं इनके जहाँ पे। तो अभी इसकी हम टेस्टिंग करके भी आपको दिखाते हैं ये किस तरह टेस्ट होते हैं। और आज हम इसकी टेस्टिंग करते हैं DC बल्ब की मदद के साथ। तो वीवर ये हमने एक आम जो मोटरसाइकिल वाला इशारे का लैंप होता है उसको रखा हुआ है इसकी चेकिंग के लिए। तो ये हमारी बैटरी से 12 वोल्ट DC आ रहे हैं, जो कि यहाँ से अगर हम इसको टच करते हैं वायर से ये, तो ये हमारा बल्ब जल चुका है। इसका वीवर ये सबसे आसान हमें और फ़ायदा होता है कि ये हम करंट लगने से हमें बचत हो जाती है। जो 220 वोल्ट सप्लाई होती है उसमें करंट लगने का खदशा होता है। तो मैं यहाँ पे आपको इसकी सप्लाई भी चेक करवा देता हूँ मीटर के साथ। तो वीवर ये देखें, ये हमारे 12 वोल्ट आ चुके हैं। एक हमारी ये वायर आ रही थी जैक में, तो यहाँ पे हमने एक वायर लगा दी, एक वायर ये मेरे हाथ में है। तो इस तरह से हमने ये 2 वायर पूरी करके ये आपको 12 वोल्ट चेक करवा दी हैं। अभी हम इसकी टेस्टिंग भी आपको चेक करवाते हैं। तो वीवर ये यहाँ पे हम वापडा देंगे, यहाँ पे हम जनरेटर देंगे, और इधर हमारा जो है ये साइड पे इधर हमारा लोड होगा। तो इसके कॉन्टैक्ट कैसे चेक करते हैं वो मैं आपको दिखाने लगा हूँ। तो ये 3 पोजीशन होता है, यहाँ से ये साइड होती है,
सेंटर में ऑफ होता है और ये टू साइड पे होता है। तो अभी हम इसका बल्ब आपको पहले टेस्ट करवा देते हैं। ये देखें, ये बल्ब हमारा चल रहा है। तो ये साइड इसकी वीवर ये देखें नहीं चल रही, जबकि ये साइड पे हमारा बल्ब चल रहा है। ये बल्ब को हम आपको आगे करके दिखाते हैं। ये साइड पे बल्ब चल रहा है। ये हमारे इस तरह से 4 कॉन्टैक्ट हम टेस्ट कर लेते हैं। इधर हमारा नहीं चलेगा, इधर हमारा ये दूसरी साइड पे यहाँ ऑफ पे, ये देखें ऑफ पे इधर भी नहीं चलेगा, ये दोनों साइड पे नहीं चलेगा। तो विवाद मैं इसको ना इधर करने लगा हूँ 1 साइड पे। तो इधर मैं आपको चेक करवाता हूँ। अभी ये कॉन्टैक्ट इधर बोलेगा, ये देखें इस साइड पे नहीं बोलेगा। ये इस तरह से। तो ये हमारा ना चेकिंग का तरीका होता है। अब मैं इसकी ना ड्राइंग आपको दिखाता हूँ कि ड्राइंग पे ये किस तरह से ऑपरेट होता है। तो भी भाई ये आपके सामने ना MOR की ड्राइंग है जिसको मैनुअल ओवरराइड कहते हैं। तो इसके यहाँ से अगर हम शुरू करें तो ये हमारी वाडा आ गई चेंज ओवर की इस साइड पर। यहाँ से हमारी ज्वाइंट होके यहीं से हमारे कॉन्टैक्टर पे चली गई। उसके बाद यहाँ से हमारे ये दूसरी साइड पे जनरेटर की आ गई पावर। जनरेटर से हमारे जनरेटर के दूसरे कॉन्टैक्टर पे चली गई। ये हमारा इस साइड का आ गया, इसको हम कहते हैं बाईपास चेंज ओवर। ये हमारा दूसरा आ गया, इसको हम कहते हैं ATS ऑटोमेटिक चेंज ओवर। तो यहाँ पे जब हम इधर मिलाएंगे तो ये हमारा लोड यहाँ से इधर आ जाएगा इस बाईपास पे, और यहाँ से मिलाएंगे तो ये जनरेटर का हमारा यहाँ से ये आ जाएगा यहाँ पे बाईपास पे। जब हम अपना चेंज ओवर इधर मिलाएंगे तो ये हमारे दोनों कॉन्टैक्टर्स बाईपास हो जाएंगे और इनका हमारा सिलेक्शन जो है ना जनरेटर की या वापडा की, वो यहाँ पे आके इस लोड के साथ मिलके यहाँ पे आ जाएगी लोड पे। और अगर हम यहाँ से ये नॉब को इधर ले आएंगे 2 नंबर पे तो ये यहाँ से इधर ATS पे आ जाएगा। तो मैं इसके ऊपर ये नंबर भी लिख देता हूँ। ये हमारी 1 नंबर साइड होती है, ये 0 होती है और ये 2 नंबर होती है। इसी तरह ये 0 और ये 2 नंबर साइड होती है। तो व्यूअर्स अगर किसी चीज़ की नहीं समझ आ रही तो आप बेशक पूछ सकते हैं। ये हमारी वापडा की ये चेंज ओवर की ये जो साइड है, यहाँ से ए साइड हमारी यहाँ पे लग के ये वाली समझ लें ये हमारे ऊपर कॉन्टैक्टर पे चली गई। ये वाली साइड पे यहाँ पे वायर लगी, एक हमारी इनकमिंग आ गई जनरेटर्स पे और एक हमारी यहाँ से कॉन्टैक्टर की दूसरी साइड पे चली गई। ये हमारा जो लोड है ये यहाँ से निकलता है और ये जो दूसरा हमारा चेंज ओवर है ये वाला, इसके यहाँ पे आके लग जाता है। यहाँ पे ये पॉइंट और ये पॉइंट हमारा शॉर्ट हो जाता है और उसके बाद ये वाला जो पॉइंट होता है हमारा, यहाँ पे हमारे ATS की पावर आ जाती है ये वाली ऊपर से। ये जो हमारी ये वायर आ रही है ये चेंज ओवर की इस साइड पे आ जाती है, इस साइड पे। और ये जो वायर है हमारी ये दूसरे चेंज ओवर की लिंक से ये हमारी इधर आ जाती है। ये वाले जो लिंक है ये आपस में यहाँ पे मेरे आ जाते हैं और ये मेरा ये साइड लोड की आ जाती है। तो ये मेरे 2 चेंज ओवरों से मेरा जो होता है MOR वो क्लियर हो जाता है। ये मेरे 2 चेंज ओवरों से मेरा MOR बन जाता है।
तो व्यूअर्स ये ड्राइंग आपके सामने है। किसी चीज़ की ना समझ आई हो तो आप प्लीज़ कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।